ये जी तो मूसा है, लकड़ी का दस्ता डाला था हमने इसमें, तो वो टूट गया था। तो हमने इसमें जो पाइप है लोहे का, वो 6 फीट लंबा हमने इसमें डाल दिया है। और ये हमारे जो मिस्त्री साहब हैं वो वेल्डिंग कर रहे हैं, इसको अच्छी तरह भराई करेंगे इसकी। और इसके बाद इसको लेके जाया जाएगा, वो आपको जो दिखाया था रैंप डालने के लिए, इसकी कंपैक्शन की जाएगी इसी दुरमट से। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।